بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما يتبع أكثرهم إلا ظنا، إن الظن لا يغني من الحق شيئا، وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا وجد أحدكم في بطنه شيئا فأشكل عليه أخرج منه شيء أم لا فلا يخرجن من المسجد حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا شك أحدكم في صلاته فلم إذا شك أحدكم فلم يدري كم صلى ثلاثا أم أربعا فليطرح الشك وليبني على ما استيقن. یہ آیت مبارکہ اور ایسے ہی احادیث میں سے دو حدیثیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں، یہ دلیل ہیں اس قاعدے اور اصول پر جس کا آج ہم نے ذکر کرنا ہے. اس قاعدے کا نام ہے الیقین لا یزول بالشک، یقین شک کے ساتھ زائل نہیں ہوتا، ختم نہیں ہوتا. یعنی مطلب اس کا یہ ہے کہ ایسی بات، ایسا کوئی کام جو یقین سے قطعی طور پر کسی ثبوت سے کسی دلیل سے ثابت ہو جائے تو وہ کسی شک کی وجہ سے زائل نہیں ہوگا یا اس کو ختم نہیں کر دیا جائے گا. یقین اطمینان قلب کو کہتے ہیں، یعنی کسی آدمی کا کسی بات پر پختہ اطمینان ہو جائے، قطعی طور پر اس کے ثبوت پر اس کا دل مطمئن ہو جائے. خاص کر ایسی چیزیں جو اس کے سامنے یعنی دو پہلو رکھتی ہوں، ان میں تردد پایا جاتا ہو، اس کا کسی قسم کا کوئی تردد دل میں نہ رہے، ختم ہو جائے، اسے یقین کہتے ہیں. یعنی کسی چیز کی حقیقت اور اس کے ثبوت پر دل کا مطمئن ہو جانا، دل میں اطمینان آ جانا، کسی چیز کے وقوع اور عدم وقوع کے بارے میں جو تردد ہے اس کا ختم ہو جانا. کیونکہ اس کے مقابلے میں لفظ شک استعمال ہوتا ہے. اس قاعدے میں ایک لفظ یقین ہے اور دوسرا شک. الیقین لا یزول بالشک، یقین شک سے ختم نہیں ہوتا. تو یقین کا معنی یعنی کسی آدمی کا تردد کسی چیز کے وقوع اور عدم وقوع میں ختم ہو جائے، دل اس کا اس پر مطمئن ہو جائے یا دل اس پر ٹھک جائے یہ بات صحیح ہے، قطعی طور پر یہ چیز یقینی ہے یا اس کا ثبوت یقینی ہے. اور شک کا معنی یہ ہوتا ہے کسی چیز کے بارے میں اسے تردد، یعنی یہ چیز واقع ہوئی ہے یا نہیں، اس تردد کو شک کہتے ہیں. یعنی کسی چیز کے بارے میں تردد مطلق بھی ہوتا ہے اور یہ تردد بھی کہ یہ واقع ہوئی ہے یا نہیں، یعنی دو چیزوں کے درمیان کہ واقع ہوئی ہے یا نہیں، یعنی ایک ہی چیز کے دو پہلو، ایک اس کے ثبوت کا یا وقوع کا اور دوسرا عدم ثبوت اور عدم وقوع کا، یہ تردد ہے، اس تردد کو شک کہتے ہیں. اگر کسی آدمی کے دل میں
ये जो तरद्दुद है जिसमें दोनों पहलू बराबर होते हैं, एक पहलू अगर गालिब हो जाए, दूसरा भी मौजूद हो, ये गालिब हो जाए तो फिर ये जन बन जाता है, इसे जन कहते हैं। लेकिन अगर किसी आदमी का तरद्दुद इस तरह खत्म हो जाए कि एक पहलू वो इस तरह राजी हो कि दूसरे के बारे में उसके दिल में इस्तेमाल खत्म हो जाए तो ये क्या होता है, ये जन्ने गालिब होता है, इसे जन्ने गालिब कहते हैं। मतलब यह है कि दो चीजों के बारे में तरद्दुद है, दोनों पहलू बराबर हैं तो इसको शक कहेंगे। अगर एक पहलू गालिब हो गया, राजी हो गया, लेकिन दूसरा भी मौजूद है तो फिर ये क्या है, ये जन्न है। लेकिन अगर एक पहलू इस कदर गालिब आ जाए कि दूसरे को छोड़ दे तो फिर इसे जन्न गालिब कहते हैं, और जन्न गालिब ये यकीन के करीब ही होता है। जन्न गालिब की इतबा की जाती है, जन्न गालिब के मुताबिक बड़े बड़े फैसले होते हैं, फतवे भी दिए जाते हैं, फैसले भी हो जाते हैं, कत्ल के फैसले जन्ने गालिब की मियाद पर कर दिए जाते हैं। लेकिन अगर किसी जगह किसी काम में किसी चीज़ के सबूत में तरद्दुद हो और अगर दोनों पहलू बराबर हैं तो फिर तो वो शक है, लेकिन अगर कोई मरजू पहलू ले ले उसके जेहन में आ जाए तो ये क्या है, इसे वहम कहते हैं, इसे वहम कहा जाएगा। यानी मरजू पहलू को इख्तियार करना ये वहम होगा, हाँ नहीं उसको छोड़ना, यानी राजे छोड़ कर अगर कोई मरजू पहलू इख्तियार करता है तो ये वहम शुमार होगा कि फला आदमी को वहम हो गया। तरद्दुद ये होता है कि दोनों पहलू बराबर होते हैं, लेकिन अगर एक राजे हो जाए तो ये जन्न है, ज्यादा राजे हो जाए तो फिर जन्न गालिब हो जाता है, यानी दूसरा इस्तेमाल ना रहे उसको वो छोड़ दे। लेकिन अगर किसी जगह यानी तरद्दुद होता है और वो मरजू पहलू को ले लेता है तो ये वहम में चला जाएगा। तो बात हम शक की कर रहे हैं, एक तरफ शक है और एक तरफ यकीन है, तो यकीन शक की वजह से खत्म नहीं होगा, ना ही यकीन को शक खत्म कर सकता है, बल्कि यकीन के मुताबिक ही हुक्म लगाया जाएगा या फैसला किया जाएगा, यकीनी बात को लिया जाएगा और शक वाली बात को छोड़ दिया जाएगा। कुरान ने इस आयत मुबारका में जो सूरह यूनुस की ये आयत मैंने पढ़ी है, ये बात जिक्र की है कि वमा यत्तबिउ अक्सरुहुम इल्ला ज़न्ना, अक्सर लोग क्या करते हैं, ज़न की इत्तबा करते हैं, जन की इतवा करते हैं, यानी अपने फैसले या अपने अकायद अपने अमाल की बुनियाद क्या होती है, जन, यानी उनके ख्याल में ये चीज़ अच्छी होती है, वो समझते हैं कि हमारा ये नज़रिया हमारी ये सोच अच्छी है, उसकी वो इतवा करते हैं। अक्सर लोगों की हालत ही होती है, दुनिया का लोग दस्तूर बनाते हैं तो वो भी जन की बुनियाद पर, इसको हम क्या गुमान कह लेते हैं, यानी क्या सराइयाँ उनकी होती हैं, वो समझते हैं कि हमारी का जिंदगी की कामयाबी के लिए ये दस्तूर बड़ा अच्छा है, इसकी बुनियाद उनका अपना गुमान अपना क्यास होता है। और बाद लोग ऐसे हैं कि मज़हब की बुनियाद यही बना लेते हैं कि मज़हब की बुनियाद क्या होती है, क्यास गुमान, ये अकीदा अच्छा है ठीक है। अल्लाह फरमाते हैं अक्सर जन की इत्तबा करते हैं, और इन जन लायकुन मिन अल हक शैया, हालांकि जन हक का मुकाबला नहीं कर सकता, कोई फायदा नहीं देता हक के मुकाबले, हक के मुकाबले में जन फायदा नहीं देता। और हक क्या, यहाँ हक से मुराद वो चीज बात वो अकीदा वो अमल है जो यकीनी तौर पर साबित होते हैं।
और यकीनी तौर पर कोई अकीदा और अमल कैसे साबित होता है, वो दलायल से साबित होता है। सबसे पहले उसके लिए जो दलायल होते हैं या जिनकी वजह से यकीन होता है वो कुरान और सुन्नत के दलायल है। किताब और सुन्नत से अल्लाह की तरफ से वही के जरिए जो बात की जाती है, जो अकीदा इख्तियार करने के लिए कहा जाता है या किसी काम को करने के लिए, किसी अमल को अपनाने के लिए कहा जाता है, तो उसकी बुनियाद यकीनी होती है, क्योंकि कुरान हदीस में उसका बयान, उसकी वजाहत होती है, उसका हुक्म होता है। तो इसलिए एक शख्स अपने पास से ही, अपने क्यास से, अपने ख्याल से वो अकीदा इख्तियार करता है या अमल इख्तियार करता है, तो इसका मुकाबला जो है वो यकीन से नहीं हो सकता, क्योंकि यकीनी चीज़ जो कुरान हदीस की मौजूद है उसके सामने ये नहीं ठहर सकते, या ये यकीनी चीज़ें क्यास और उनके ख्याल की वजह से छोड़ी नहीं जा सकती। मतलब कि ये है कि यकीन शक से ज़ाहिर नहीं होता, और यकीनी बात असल वही होती है जो कुरान हदीस ने बयान कर दी, उसमें क्योंकि शक व शुबा नहीं होता। वही के जरिए से जो बात हमें पहुँचती है वो शक व शुबा से वाला होती है, उसमें इंसान की कोई ख्वाहिश या अपनी राय, अपनी सोच का दखल नहीं होता। हमायन यूहा, इस तरह की आयात और नसूस इस पर दलालत करती है। तो बाकी यानी ये जो यकीन है, लफ्ज़ यकीन और शक, जन, वहम, इसकी वजाहत के बाद कायदे का उम्मी माना क्या बनता है, यानी ये कायदा अल यकून ला यज़ूल बिशक, इसका माना क्या है कि ऐसा कोई भी अमर, कोई भी मामला जो यकीन से साबित हो जाए, यकीन साबित हो जाए कि ये मौजूद है, तो उसको शक की बिना पर ख़त्म नहीं किया जाएगा, इल्ला के कोई ऐसी दलील मिल जाए जो वाक्य ही उसको मनसूख कर दे, तो फिर तो यकीनी चीज़ ख़त्म किया जा सकता है। यानी यकीनी चीज़ ख़त्म करने के लिए यकीनी दलील चाहिए। अगर यकीनी चीज़ को ख़त्म करने के लिए कोई शक ले आता है या कोई वहम, ख्याल, जान ले आता है, तो ये हक का मुकाबला, सच का, यकीन का मुकाबला नहीं कर सकते। तो जो चीज़ यानी यकीनी तौर पर साबित हो जाए उसको शक से ख़त्म नहीं किया जा सकता। ऐसे ही अगर किसी चीज़ के बारे में ये साबित हो जाए यकीनी तौर पर कि ये चीज़ मौजूद नहीं है, तो फिर किसी ज़मीनी दलील की बुनियाद पर या किसी मशकूक दलील की बुनियाद पर हम उसको ज़रूरी या वाजिब करार नहीं दे सकते। ये नहीं कह सकते ये काम करना वाजिब है, मुस्तहब है, ज़रूरी है, जबकि असल में उसका ना होना यकीनी हो, यकीनी ना होना हो जाए, ये उल्ट है इसके। पहली सूरत ये थी किसी अमर का सबूत हमें यकीनी तौर पर मिल जाए तो वो यकीन ही हम इख्तियार करेंगे, यकीन वाले अमर को, मामले को हम इख्तियार करेंगे, हत्ता के कोई दलील उसको तब्दील कर दे, सही दलील, कोई यकीनी दलील ये बता दे कि ये हुक्म मनसूख हो गया है, ख़त्म हो गया है। ऐसे अगर किसी चीज़ के बारे में ये सबूत मिल जाए कि ये चीज़ मौजूद नहीं है, यानी उसके मादूम होने का यकीनी सबूत मिल जाए, तो उसको फिर मौजूद नहीं समझा जाएगा किसी ज़मनी दलील की बुनियाद पर या शक की बिना पर या किसी वहम की बुनियाद पर, उसको हम यानी मौजूद नहीं समझेंगे या उसको हम ज़रूरी या वाजिब करार नहीं देंगे। यानी क्योंकि ये मामला तो ऐसे हैं कि जिनका तल्लुक ज़िंदगी के सारे मसाइल से होता है, बात चीज़ें ऐसी हैं कि शरी लिहाज से साबित हैं, उनको हम जान की बिना पर ख़त्म नहीं कर सकते। कुछ चीज़ें ऐसी हैं इन जिनका तल्लुक इबादात से है, कुछ का मामलात से है, मामलात के अंदर भी उसूल चलेगा, हत्ता के जराइम और जिनायात के अंदर भी ये होगा, और ऐसे ही बाकी काम भी हैं, अदालती जो
उमूर होते हैं उनके अंदर भी यही उसूल अपनाया जाएगा। यानी ये कहना ऐसा है कि अल यकीन ला यज़ूल बिशक, कि जिसका ताल्लुक तमाम फिकी अबवाब से है, यानी तमाम मसाइल से इसका ताल्लुक बनता है, हर एक में इसकी बुनियाद पर फैसले किए जाते हैं, अल यकीन ला यज़ूल बिशक की बुनियाद पर। यानी कायदे का जो उमूमी है वो क्या है कि ऐसी कोई चीज़, ऐसा कोई मामला जो यकीनी तौर पर साबित हो जाए, यानी कति किसी दलील से, तो उसको हम साबित ही समझेंगे, हत्ता कि कोई दलील हमें उसको मनसूख करने वाली मिल जाए। ऐसे ही अगर किसी चीज़ के बारे में यकीन हो जाता है कि ये चीज़ मौजूद ही नहीं है, ये हुक्म मौजूद नहीं है, तो उसको हम मादूम ही समझेंगे, हत्ता कि उसके वजूद पर कोई दलील मिल जाए। अब जो है वो मिसालों से कुछ इसकी वजाहत होगी। जैसा कि एक ये मसला मारूफ है लोगों के दरमियान कि अगर कोई शख्स गुम हो जाता है, इसको कहते हैं मफकूद, अरबी में मफकूद, अगर कोई शख्स गुम हो जाए उसके बाद उसका पता ना चल रहा हो कि वो जिंदा है या फौत हो गया है, फिर पीछे उसके जो मामलात हैं वो कैसे निपटाए जाएंगे, क्या किया जाएगा, क्यों वही शख्स जो है वो जिंदा था ना, उसकी ज़िंदगी हमें कतई तौर पर यकीनी तौर पर मालूम है कि ये जिंदा था, ज़िंदगी तो मालूम है लेकिन मौत के बारे में शक है कि हो सकता है फौत हो गया हो और हो सकता है कि ये जिंदा हो, तो हम इसको जिंदा समझेंगे या शक की बिना पर इसको मुर्दा समझेंगे। अगर जिंदा समझेंगे तो अहकाम कुछ और होंगे, मुर्दा समझेंगे फिर और होंगे। यानी उसको मुर्दा समझने के लिए कोई दलील यकीनी चाहिए ना, तो पता चले कि वाकई ही आदमी फौत हो गया, या फिर इसके बारे में बाकायदा अदालत फैसला कर दे, इसकी फौतगी का हुक्म लगा दिया जाए ताकि बाद में इसकी बीवी किसी और जगह शादी कर सके। शादी के अलावा और भी मामला होते हैं, विरासत की तकसीम का मसला होता है, विरासत तकसीम होनी इसकी, इस तरह बीवी के निकाह का मसला है, तो इसलिए बाकायदा अदालत को फैसला करेगी तो उसके बाद फिर उसकी जिंदगी का खत्म होगा, वरना असल ये था कि वो जिंदा है, जिंदा ही समझा जाए, जिंदा समझा जाएगा तो फिर उसकी जायदाद तकसीम नहीं होगी, उसकी बीवी भी उससे अलग नहीं होगी, जायदाद भी महफूज है, जिंदगी भी उसकी, यानी क्योंकि जिंदा समझा जा रहा है तो बीवी भी उसकी, वो भी अलग नहीं होगी, उसकी बीवी समझी जाएगी। तो इसी तरह ये एक इख्तलाफ है कि इसको अहले इल्म कहते हैं कि इसकी बात जो है वो उसूल फिक्र में इस्तेसहाब के नाम से मालूम है, इस्तेसहाब है, तो उसके अंदर ये इख्तलाफ है कि ये दलील जो है वो दिफा के लिए है सिर्फ या कि इस्तेहकाक के लिए भी है। दिफा के लिए तो सिर्फ यही है ना कि उस आदमी को जिंदा समझेंगे तो बीवी उसकी बीवी रहेगी, अलग नहीं होगी, विरासत भी तकसीम नहीं होगी, ये तो दिफा होगा ना, अपने हक का दिफा। लेकिन क्या वो दूसरों से भी अपना हक ले सकता है, मसलन उसके रिश्तेदारों में कोई फौत हो जाता है तो उसकी विरासत का हिस्सा इसे भी मिलना होता है, इसे दिया जाएगा या कि अगर इस्तेहकाक के लिए दिल बनाए तो फिर इसे भी हिस्सा मिलेगा, जिंदा समझकर इसका हिस्सा निकाला जाएगा। लेकिन अगर हम इस्तेहकाक के लिए इसको दलील ना बनाएं तो फिर इसको हिस्सा नहीं मिलेगा, यानी इसका जो अपना हक है ना वो महफूज रहेगा, इसकी विरासत तकसीम नहीं होगी, हत्ता कि उसकी मौत का यकीन हो जाए या उसके बारे में कोई हुक्म लगा दिया जाए, लेकिन किसी से वो हक नहीं ले सकता है, कोई फौत हो जाए तो उसको उससे जो इसको हिस्सा मिलना था वो नहीं मिलेगा, उससे महरूम रहेगा। तो एक मसला तो ये है, यानी जो बात यकीन से कति तौर पर साबित हो जाए वो शक को शुबा की बुनियाद पर हम उसको ख़त्म नहीं कर सकते, उसका इजाला नहीं कर सकते। ऐसे ही कुछ शख्स जो है वो उसने वजू किया है, वजू होना यकीनी है, वजू को उसने कर लिया है, लेकिन टूटने के बारे में शक है कि
कि पता नहीं टूटा है या कि नहीं, तो शाकी मीना पर उसका वजू खत्म नहीं होगा बल्कि उसको पाक ही समझा जाएगा, बावजू समझा जाएगा, उसी से वो नमाज पढ़ सकता है। इसके उल्ट भी है, उल्ट भी हो सकता है कि एक शख्स का वजू टूट गया है, यानी बावजू वो नहीं है लेकिन उसे शक पड़ रहा है कि शायद मैंने वजू कर लिया है, शायद मैंने वजू कर लिया है। तो ये जो शायद कहता है यानी शक का इजहार कर रहा है, तो इसकी बुनियाद पर वो अपने आप को बावजू नहीं समझेगा बल्कि उसके लिए वजू करना जरूरी हो जाएगा, क्योंकि वजू ना करना यकीनी था, वजू करना ये मशकूक हो गया। तो शक की वजह से जो कती चीज है उसको हम खत्म नहीं कर सकते, उसका इजाला नहीं हो सकता। ऐसे ही यानी इस तरह कुछ और भी मसाइल हैं जो इस जीवन में आते हैं कि यकीन शक से जायल नहीं होता। आमतौर पर ये होता है कि इंसान के जिम्मे कोई चीज लाजम नहीं होती, जरूरी नहीं होती, लाजम करने के लिए दलील की जरूरत होती है। अगर किसी दलील की बुनियाद पर सबूत मिल जाए कि एक आदमी किसी का मकरूज है, दलील मिल गई कि ये मकरूज था, तो बाद में वो ये दावा कर दे कि मैंने तो कर्ज अदा कर दिया है, तो अब बात किसकी मानी जाएगी? कर्ज खा कहता है कि इसने अदा नहीं किया, लेकिन मकरूज कहता है मैंने अदा कर दिया है। इन दोनों में से किसकी बात यकीनी है और किसकी बात मशकूक है? क्योंकि कर्ज साबित हो गया है, यानी कर्ज का सबूत मौजूद है कि एक शख्स ने दूसरे को कर्ज दिया, तो अब मकरूज ये तो मानता है कि मैंने कर्ज लिया है, तो बात यकीनी होगी। लेकिन अब ये जो दावा कर रहा है कि मैंने अदा कर दिया लेकिन कर्ज है कहता है कि इसने अदा नहीं किया, तो यहां कर्ज खा की बात मानी जाएगी। गोया कि जो मकरूज है ये मुद्दई बन गया और जो कर्ज खा है मुद्दा अलह बन गया, उस पर इसने दावा कर दिया है कि मैंने तेरा कर्ज अदा कर दिया, वो आगे से इनकार कर रहा है कि तूने अदा नहीं किया, उसकी बात किस तरह मानी जाएगी? कसम लेकर, ऐसे हदीस आती है, अलबैना तो अला मनिद्दा वल यमीन अला मुद्दा अलैह, सही रवायत है बुखारी मुस्लिम के सियासत की कुतुब में ये मौजूद है कि अलबैना तो अला मनिद्दा, जो दावा करे वो गवाही पेश करे, दलील पेश करे, और जिस पर दावा किया गया है वो कसम उठाए। किस पर कसम उठाएगा? जब मुद्दई गवाह पेश नहीं कर सकता। किसी पर कोई आदमी दावा करता है तो उसको चाहिए कि वो कोई गवाह पेश करे, दलील पेश करे, अगर वो दलील पेश नहीं कर सकता तो फिर मुद्दा लाए कसम उठाएगा, क्योंकि वो इनकार कर रहा है, वो उस दावे का इनकार कर रहा है कि मेरे जिम्मे वो चीज नहीं जिसका मुद्दई दावा कर रहा है, तो वो कसम उठा के अपने आप को बरी कर लेगा। वल यमीन वाला मन मुद्दा अलैह, यमीन वाला मन अनकरा, इस तरह की हदीस के अल्फाज आते हैं। तो इस जगह जो मकरूज था वो मुद्दई बन गया, उसके जिम्मे है कि गवाह पेश करे कि इसने कर्ज अदा कर दिया लेकिन ये नहीं कर सका, जबकि जो कर्ज था है यानी जिसने कर्ज दिया था वो कह रहा है कि मैंने कर्ज दिया है लेकिन वापस मैंने नहीं दिया, इसलिए वो कसम उठाएगा क्योंकि वो अब मुद्दा अलह बन गया। इस तरह और भी मसाइल मिलते जुलते कि एक शख्स ने किसी ने कोई चीज खरीदी, चीज तो खरीद ली है, इसको मांग है, चीज खरीद ली है, लेकिन वो ये कहता है कि मैंने इसकी कीमत अदा कर दी है, और बाय क्या कहता है कि इसने कीमत अदा नहीं की। अब इन दोनों में से बात किसकी मानी जाएगी? बाय की मानी जाएगी, क्योंकि उसने चीज बेची है और जो मुश्तरी है वो मान रहा है कि मैंने खरीदी है, लेकिन कीमत की अदायगी का ये दावा कर रहा है कि मैंने अदा कर दी, जबकि बाय कहता है किसने अदा नहीं। अब बाय ये मुद्दा है और जो मुश्तरी है ये मुद्दई बन गया। ऐसे ही मामलात में ये भी है कि एक शख्स किसी को अपनी चीज किराए पर देता है, इसने किराए पर चीज दे दी, जो किरायादार है उसने वो चीज ले ली है,
और उसको इनकार भी नहीं कि मैंने ये चीज किराए पर ली है, लेकिन वो दावा ही कर देता है कि मैंने किराया अदा कर दिया है। किराए पर देने वाला कहता है किसी ने किराया अदा नहीं किया। तो अब इन दोनों में से बात किसकी यकीनी है, किसकी मानी जाएगी? क्योंकि यकीन शक से ज्यादा होता है, जो बात यकीनी है उसको लिया जाएगा, उस पर अमल किया जाएगा, शक वाली को छोड़ दिया जाएगा। तो इसमें ये उस वक्त है जब झगड़े बनते हैं, अगर वो आपस में वैसे ही मसावत कर लेते हैं या एक दूसरे की बात मान लेता है, झगड़ा होता ही नहीं, तो फिर तो ये मसला पेश ही नहीं आएगा। ये उसी वक्त आएगा ना कि जब किरायादार कहे कि मैंने किराया अदा कर दिया है और मालिक कहे कि मैंने वसूल नहीं किया, तो फिर मालिक की बात मानी जाएगी। वो मुद्दा अलग है कसम के जरिए, यानी कसम उससे लेकर वो अपने आप को बरी कर देगा कि मैंने इससे कोई चीज वसूल नहीं की। इसका मतलब क्या निकला कि जो किराएदार है उसके जिम्मे किराया होगा, वो अदा करेगा, जब तक अदा नहीं करता उस वक्त तक वो बरी और जिम्मा नहीं होगा। हाँ, वो इसलिए है क्योंकि उसकी बात कसम के साथ यानी यकीनी बन जाएगी। वैसे तो असल यही है कि उसने एक चीज दूसरे को दे दी ना, तो अब दूसरे की जिम्मेदारी बनती है कि वो अगर खरीदी है तो कीमत अदा करे, अगर किराए पर ली है तो किराया अदा करे। लेकिन दूसरे ने क्योंकि दावा कर दिया, ये दावा उसका मशकूक है, शक है इसमें, या तो दलील पेश करे यानी गवाह पेश करे, अगर वो गवाह पेश नहीं कर सकता तो फिर जो मुद्दा लय है मालिक बाए चीज को बेचने वाला या किराए पर देने वाला, उसकी बात मानी जाएगी, लेकिन कसम उठा के। मुश्तरी नहीं, मुश्तरी की बात कसम से नहीं मानी जाएगी, इसलिए क्योंकि कसम उसके जिम्मे होती है जिसकी बात के अंदर ज्यादा वजन होता है, ये उसूल है। बात उसकी मानी जाएगी, कसम उससे ली जाएगी जिसकी बात में वजन होगा। जो इस वजह से जो आदमी दावा करता है, दावा करने वाले की बात कमजोर होती है। किसी पर दावा कर देना कि इस आदमी ने मेरी चोरी कर ली है या इसने मेरी फलां चीज उठा ली है, इस तरह का कोई दावा करे तो ये इसका मौका कमजोर होता है। इस वजह क्या है कि कोई भी शख्स असल में किसी का मकरूज नहीं होता, किसी चीज का जिम्मेदार नहीं होता। ये नहीं होता कि एक शख्स वैसे किसी पर दावा कर दे कि मैंने फलां से इतने पैसे ले लिए, क्योंकि असल में वो आदमी बरी जिम्मा है, उसके जिम्मे कोई चीज नहीं, किसी की किसी का कोई हक उसके जिम्मे नहीं है, इसलिए उसका मौकम कभी है। और दावा करने वाला जो है वो क्योंकि उसके जिम्मे कोई चीज डाल रहा है, अपने हक का उस पर दावा कर रहा है, तो इसे सबूत देना होगी, ये गवाही पेश करे। अगर गवाही पेश नहीं करता, इसमें ये तो रायत है, खासकर जो माली हुकूक हैं उनमें हदीस के मुताबिक ये रायत है कि एक गवाह अगर मिलता है तो फिर इसके साथ अपनी एक कसम उठा देगा, ये तो रायत है इसके लिए। लेकिन बिल्कुल गवाह के बगैर कसम उठा के ये किसी से अपना हक नहीं ले सकता, इसके कमजोर मौके की वजह से, क्योंकि अगर लोगों की बातें सिर्फ दावे से कबूल कर ली जाए तो फिर तो मामला गड़बड़ हो जाएगा। बहुत से लोग दूसरों की जानों पर और उनके मालों पर इज्जतों पर दावा करते हैं, इसलिए जो दावा करता है उसे चाहिए उसको साबित करे, दलील दे, सबूत दे, गवाही पेश करे, वरना उसका मौका नहीं माना जाएगा। वैसे चलते चलते बाजार में कोई शख्स कह दे कि मैंने आपसे 5,000 ले लिया, तो आप कैसे अपने आप को बरी करेंगे? अब असल में देखा जाए ऐसे चलते चलते कोई आदमी कह दे, कोई और इल्जाम लगा दिया, कह दे कि मेरे घर से इसने चोरी कर ली, उसको कहा जाएगा ना कि अगर इसने चोरी की है तो कोई गवाह को सबूत पेश करो। लेकिन अगर कोई वो अपनी बात पर मुसिर है तो फिर जिस पर दावा किया गया है वो कसम उठा के अपने आप को बरी कर लेगा। हाँ, झूठे गवाह हो सकते हैं, इसकी वजह से उसे बेचारे को सजा तो भुगतनी पड़ेगी, झूठे गवाह मिल जाते हैं तो, लेकिन अल्लाह के हाँ ये मुजरम है, उसको जो भी सजा मिलती है जिस्मानी तो उस पर ये जुल्म है। अगर उससे कुछ माल ले लिया जाता है झूठे गवाह बना के, तो फिर
फिर भी उस पर ज्यादती है, ये जुल्म है। ये आदमी उसका नजायज हक लेता है, बातल तरीके से उसका माल खा रहा है, और इसके लिए कतन ये जायज नहीं होगा, ये माल उसके लिए हराम होगा, यानी हलाल नहीं होगा। खरदारी तौर पर अदालत फैसला कर दीजिए, क्योंकि अदालत ने नहीं दलाल को देखना है, गवाहियों को देखना है। किसी वक्त कारी जज को हकीकत का पता नहीं चलता, वो फैसला कर देता। तो पर इस तरह ये यानी बात हम जो कर रहे हैं इसमें यह है कि यकीन शक से खत्म नहीं होगा, यकीनी बात को हम लेंगे, दूसरी को छोड़ देंगे। इसकी जो है कुछ और भी इस तरह मिसालें हो सकती हैं। बार दफा ऐसे होता है कि क्योंकि इसमें दोनों पहलू है ना, कि असल एक चीज का सबूत भी हो सकता है और अदम सबूत भी हो सकता है, या असल इसके अंदर क्या है ये भी देखा जा सकता है। बार दफा किसी चीज के अंदर असल हुरमत होती है, किसी वक्त तो उसके अंदर असल हिल्लत होती है। अगर असल हुरमत हो तो फिर भी यकीन को ले लिया जाएगा, यानी जो बात यकीनी है उसको अपनाया जाएगा और शक वाली बात को छोड़ दिया जाएगा। जैसे कि किसी जगह किसी को बकरी मिले, उसको किसी ने ज़बह किया है, ज़बह की बकरी मिल गई ऐसी जगह पे जहाँ मुसलमान भी रहते हैं और गैर मुसलमान भी रहते हैं, लेकिन उसको पता नहीं है इसको ज़बह मुसलमान ने किया है या गैर मुसलम ने किया है, तो क्या उसको खा सकता है या क्यों? मिले जुले लोग रह गए, नहीं असल हिल्लत नहीं है। जो चीजें आपको इस तरह की मिलन मरी हुई चीजें मिले उनके अंदर असल हुरमत है। नहीं ज़बह की मतलब यही है ना कि आपको पता नहीं कि शरी तरीके से की हुई है या गैर शरी तरीका है। ज़बाए जो है उनके अंदर असल हुरमत है, इल्ला के कोई सबूत मिल जाए कि इसको शरी तरीके से ज़बह किया गया, फिर आपके लिए वो हलाल है। तो इसलिए उसको इस तरह नहीं खाया जा सकता। ये खास ज़बिया की बात है, ये आम चीज़ें नहीं है, ये कोई फल फ्रूट नहीं है कि आप खा सकें, या कोई इसके अलावा और गल्ला जात नहीं, क्योंकि वो तो आप खा सकते हैं, उसमें तो कोई ज़बह करने का या उसके हलाल हराम होने का कोई मसला नहीं होता। यहाँ एक बकरी जो है खासकर ज़बह की हुई मिली तो उसमें उसके हलाल और हराम होने की बुनियाद शरी तौर पर उसका तज़किया यानी ज़बह करना है उसका। तो इसमें क्योंकि ये शक पड़ गया कि लोग मिले जुले रहते हैं और इसके अंदर असल भी हुरमत है, लिहाजा यकीनी बात को ले लिया जाएगा, उसके गोश्त को नहीं खाया जाएगा। जबकि जैसे वो हदीस भी है ना कि आप इससे सवाल किया गया कि मैं हातम की रहे थे कि मैं अपना कुत्ता छोड़ता हूँ शिकार के लिए, उसके साथ कोई दूसरा कुत्ता भी मिल जाता है, अपने कुत्ते पर मैंने अल्लाह का नाम लिया लेकिन दूसरे कुत्ते पर तो नहीं लिया, लेकिन बाद में देखता हूँ कि दोनों कुत्ते ही वहाँ चले जाते हैं, वो शिकार तो हाँ मरा हुआ मिलता है, पता नहीं कि इन दोनों में से किसने इसको पकड़ा है और मारा है, तो क्या मैं खा सकता हूँ? आपने जात नहीं की, इसलिए क्योंकि वो मरा हुआ है ना, अब मरा हुए जो मरा हुआ है उसके अंदर असल तो हुरमत है। बाकी अगर ये यकीन हो जाए कि उसके ही कुत्ते ने उसको मारा है या उसके तीर की वजह से वो मरा है तो फिर उसके लिए जायज होगा, वरना ये जायज नहीं। लेकिन अगर सूरत हाल ये हो इस तरह के हमारे यहाँ है कि मुसलमानों की अक्सरियत है किसी इलाके में, अक्सर लोग रहते हैं मुसलमान ही रहते हैं और उनके बारे में हुस्ने ज़ानी यही है ना कि अल्लाह के नाम से ये ज़बह करते हैं। अगर ज़बीहा किसी को इस तरह मिल जाए कि वो इन मुसलमानों के इलाके में, तो फिर ये हुक्म तब्दील हो जाएगा, क्योंकि मुसलमानों के बारे में हुस्ने ज़ानी यही होता है कि वो अल्लाह का नाम लेकर ज़बह करते हैं, फिर उसको इस्तेमाल किया जा सकता है। तो बात यह है कि जब इस वक्त किसी भी मसले के अंदर दो पहलू सामने आ जाए, एक यकीनी दूसरा शक वाला, उस वक्त तो ये देखना है कि कौन सा यकीनी है कौन सा शक वाला है, तभी उसके अंदर आ जाती है।
हालात बदल रहे, तब्दीली बदल यानी आ जाएगी किसी जगह वो चीज हलाल हो जाएगी, किसी जगह वो हराम हो जाएगी। इसी उसूल के मुताबिक यकीन किस तरफ है, जैसे आप देखें ना कि एक आदमी ने वजू किया है, वजू यकीनी है तो टूटने का शक उस तहारों खत्म नहीं कर सकता, लेकिन अगर उसका हदस यकीनी है तो फिर वजू का शक उसे पाक नहीं कर सकता, बावजू करार नहीं दे सकता। यानी उसूल तो बदलने से हुक्म बदल जाएगा। एक आदमी को यकीन ये था कि मेरा वजू नहीं, लेकिन बाद में शक पड़ रहा है कि मैंने शायद वजू कर लिया है, इसकी वजह से वो अपने आप को बावजू समझ के नमाज पढ़ सकता। पर यह फिर उम्मीद तौर पर इस कैदे की कुछ मिसालें थी, इसके यानी इतलाकात हैं ये कल यकीन ला यज़ूलु बिशक, क्योंकि कुरान में भी इस पर इशारा किया गया है कि यकीनी बात के मुकाबले में शक कोई फायदा नहीं देता। हदीस में आपने फरमाया कि एक आदमी शक पड़ जाता है, उसके पेट से कोई चीज निकली है, यानी शक ही है ना कि कुछ निकली है या नहीं निकली, तो वो अपनी नमाज ना छोड़े, मस्जिद से ना निकले हत्ता के उसे यकीन हो जाए। तो यकीन के लिए दो सूरतें हैं, या तो आवाज सुन ले या बदबू महसूस करे। ये जो हदीस है इसके सिलसिले में, क्योंकि मुस्लिम की रवायत है, इमाम नबी रहमतुल्लाह ने जो इसके इशारे हैं उन्होंने ये जिक्र किया है कि ये हदीस एक बहुत बड़ा उसूल है और ये फिकी कवायद में से बहुत बड़ा कायदा है। और वो कायदा क्या है कि हम चीज़ों को उनकी असल पर बाकी रखेंगे हत्ता के कोई इस खिलाफ चीज़ मिल जाए, यानी हम चीज़ों को उनकी असल पर बाकी रखेंगे हत्ता के उनके खिलाफ कोई चीज़ मिल जाए, बाकी कोई शक अगर तारी हो जाता है या वारद होता है तो वो इस यकीन को कोई नुकसान नहीं देगा। ये इमाम नबी ने शरफ नबी का तरीके जिक्र किया है। ऐसे ये दूसरी हदीस कि अगर कोई आदमी शक करे अपनी नमाज में, इज़ा शक का हद कम उसे ये पता नहीं चल रहा उसे नमाज कितनी पढ़ी है, सलासन अमरबा तीन रकते पढ़ी हैं या चार पढ़ी हैं, तो फिर क्या करे, एक तरफ शक एक तरफ यकीन। तो मैं फल यतरा शक, शक को खत्म कर दे, वल यस्तबनी अला मस्तैकन, जिस पर यकीन है उस पर बुनियाद रखे। तो जब तीन और चार में शक होगा तो तीन यकीन, तीन वो शुमार करेगा, शक व शक को छोड़कर चौथी रकत वो पढ़ेगा, चौथी रकत पढ़ के अपनी नमाज मुकम्मल करेगा। उसके बाद हदीस के अल्फाज हैं, समय जो सजदतैन क़बला युसल्लिमा, इस रवायत में कि सजदे सलाम फेरने से पहले दो सजदे करे। मकसद ये है कि इस हदीस में भी ये बयान है कि अगर किसी आदमी को किसी बात में शक हो जाता है तो शक को छोड़ दे और जो बात यकीनी है उसको ले ले। इससे मिलते जुलते ये छोटे कुछ कायदे, यानी समझ लें कि ये इसके फ्रूई ज़िमनी कायदे हैं, जिनमें एक कायदा ये बयान किया जाता है, अल-असल मा काना अला मा काना, यानी असल कायदा एक जारी उसूल ये है कि जो चीज जिस हालत में है उसी हालत में उसको रखा जाए, जो चीज जिस हालत में माजी में थी उसको उसी हालत में हाल में आइंदा रखा जाए। इसका मतलब ये बनता है कि जो चीज जिस हालत में पहले थी उसको उसी हालत में रखा जाए। अलसलु मा असलु बकाओ मा काना अला मा का, असल से मुराद क्या है, कायदा, कायदा यानी जो जारी कायदा है वो ये है कि जो चीज़ पहले मौजूद है माजी में उसको उसी तरह रखा जाए जैसे माजी में थी, यानी आइंदा के लिए उसको उसी तरह ही बाकी रखा जाए जैसे वो माजी में थी, कोई तब्दील ना की जाए हत्ता के कोई तब्दील करने वाली कोई दलील मिल जाए। कोई दलील मिल जाती है ठीक है, वरना फिर मामला जैसे पहले चल रहा है वैसे उसको समझा जाएगा।
ये पैदा इन उससे मिलता जुलता ही पैदा है, क्योंकि बाद उलमा ने उससे आगे फ्रूई कायदे कुछ निकाले हैं, मतलब कुछ तफसीलात करनी है ताकि इस कायदे की अच्छी तरह जो है वजाहत कर हो सके, यानी आगे उसके उसकी जुजियात बना दी है, कुछ जुजियात बना के वजीर इसको वाजे करने की कोशिश की है कि जो चीज़ पहले जिस हालत में थी उसी तरह उसको समझा जाए और इसमें उसकी जो हालत है असली वो वजूद की हो या अदम की हो, जैसे भी अगर अदम की है तो उसको मादूम समझा जाएगा, अगर वजूद की है तो उसको मौजूद समझा जाएगा, इल्ला कि कोई दलील ऐसी मिल जाए कि अब वो चीज़ ख़त्म हो गई है। मसलन एक मर्द एक औरत ने आपस में निकाह कर लिया, अब निकाह उनका साबित हो गया, वो यानी आपस में मियाँ बीवी के हिस्से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो बाद में शक पड़ जाए कि ये तलाक तलाक शायद हो गई है, तलाक के बारे में शक हो तो इससे उनका निकाह ख़त्म नहीं होगा, शक वाली चीज़ से, यानी निकाह जैसे है उसको वैसे रखा जाएगा, जो चीज़ पहले मौजूद है उसको वैसे ही रखा जाएगा, असल में इस तरह है। मतलब किसी आदमी पर किसी का कोई कर्ज नहीं तो उसकी असली हालत क्या है कि वो बरी और जिम्मा है, कोई चीज़ उसके जिम्मे नहीं है, हत्ता कि आप उस पर कोई शरी हुक्म भी वाजिब करेंगे तो वो भी दलील के बगैर नहीं होगा। असल में इंसान के जिम्मे ना तो शरी हुक्म होता है ना किसी का हक होता है, उसको जिस हालत में है उसी हालत में रखा जाएगा, हत्ता कि कोई ऐसी दलील मिल जाए जो उसकी पहले वाली हालत को तब्दील कर दे, यानी माजी की हालत को तब्दील कर दे। तो ये यानी एक आदमी पर कर्ज नहीं है, कोई आदमी उसको मकरूज नहीं कह सकता, हत्ता के बकायदा सबूत दे, को गवाहियां पेश करे कि फला आदमी को मैंने कर्ज दिया था, मेरा मकरूज है, यानी ये हालत उसकी कौन सी है, ये पहलू कि उसके जिम्मे कोई चीज़ नहीं, जो चीज़ मौजूद नहीं है उसको मादूम ही समझा जाएगा हत्ता के उसके वजूद पर कोई दलील मिल जाए, तो जो चीज़ मौजूद है उसको मौजूद ही समझेंगे हत्ता के उसके अदम वजूद पर कोई दलील मिल जाए। यानी इसमें जैसे एक चीज़ वजूद में आ गई, वजूद में आई कि एक आदमी बालिग हो गया, आपके लिए बालिग उस पर नमाज फर्ज हो गई, अब साकित किस तरह की जाएगी उसे, जो चीज़ चल रही है वो उसी तरह ही बाकी रखी जाएगी हत्ता कि दलील मिल जाए कि अब ये हुक्म उससे साबित हो गया। ऐसे अगर किसी का हक एक दफा साबित हो जाए कि इसके जिम्मे है तो उसके जिम्मे रहेगा हत्ता के दलील पेश कर दे कि मैंने ये अदा कर दिया है, जब तक अदा नहीं करता उस वक्त तक वह हक उससे साबित नहीं होगा, यानी जो चीज़ जिस हालत में है उसी हालत में होगी। ऐसे ये अभी जो मिसाल जिक्र की है वो यहाँ भी पेश की जा सकती है कि एक आदमी की अगर असली हालत जो है वो ये है कि उसने वजू नहीं किया तो वजू करने से ही हुक्म तब्दील होगा, अगर किसी ने वजू किया हुआ है तो उसी हालत में ही समझा जाएगा हत्ता कि कोई दलील मिल जाए जिससे उसकी हालत तब्दील हो जाए। लेकिन इसमें चलिए जो इसमें कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं कि क्योंकि बात हो रही है कि जो चीज़ माजी में चली आ रही है, मा काना बकाओ मा काना अला मा काना, जो चीज़ माजी में है, माजी की चीज़ें वो भी होती हैं कि एक यानी लोग कोई काम कर रहे हैं या किसी चीज़ से फ़ायदा उठा रहे हैं या कोई तसर्रुफ कर रहे हैं, या बार दफ़ा ऐसा कोई वक्त भी होता है जिससे लोग फ़ायदा उठाते हैं, ये चीज़ें चल रही होती हैं। मिसाल के तौर पर एक किसी जगह एक गुजरगाह बन जाती है, लोग उस रस्ते को इस्तेमाल करते रहते हैं, कोई इतराज़ नहीं करता, ये चल रहा होता है उसी तरह माजी में, तो माजी में अगर चल रहा है तो आप आइंदा के लिए भी ये बाकी रखेंगे, इसकी तब्दीली के लिए कोई दलील चाहिए, कोई आदमी ये कहे कि मैं ये रास्ता बंद करता हूँ उसको इजाज़त नहीं होगी। ऐसे पानी गुजरने का एक रास्ता चल रहा है, जैसे मतलब हम देहातों में जाएं तो रास्ते पानी के लिए होते हैं, पहले से चल रहे होते हैं, पता नहीं कब से चल रहे हैं, तो ये इसी तरह ही ये काम चलता रहेगा
हत्ता के कोई दलील मिल जाए, कोई दावा कर दे, दलील दे दे कि ये जो रास्ता है ये मतलब मेरी जमीन में है, इसलिए बंद करना चाहता वरना वो चलता रहेगा। पानी का रास्ता है या मतलब गुजरने का रास्ता है, इसके अलावा किसी ने कोई चीज़ अपने कब्जे में की हुई है और उसको इस्तेमाल कर रहा है, उसको इस्तेमाल कर रहा है, उसके पास ये वक्फ कैसे आया इसके बारे में कोई पता नहीं। ये भी इस तरह जारी रहेगा, चलता रहेगा हत्ता कि कोई दलील मिल जाए कि ये वक्फ इसका नहीं है या इसने कब्जा किया है, नजायज तरीके से लिया है, किसी का हक गसब किया है, तो फिर तो ख़त्म कर दिया जाएगा, वरना ये काम इस तरह चलते रहेगा। लेकिन इनमें एक ये शर्त कह जरूर होगी कि ऐसी चीज़ें जो माजी में चल रही हैं या कोई काम चल रहे हैं या कुछ तसर्रुफात लोग कर रहे हैं या किसी चीज़ से कुछ फायद हासिल कर रहे हैं, ये उस वक्त तक ये बाकी रहेंगे जब तक इनमें कोई ज़र्र ना हो। अगर ज़र्र आ जाएगा तो फिर ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। वो है कि ज़र्र जो है ऐसी दलील है कि जिसने पहले जो चीज़ जारी थी उसको ख़त्म कर दिया, ये तब्दील करने वाली एक हमें दलील मिल गई। क्योंकि हम बात कर रहे हैं कि अलस्ल बका मा कान अला मा कान, तो उसूल ये है कि जो चीज़ जिस हालत में है पहले वैसे ही ये रहेगी, अतः कि उसके लिए तब्दील करने वाली दलील मिल जाए। अगर दलील मिल जाती है तो फिर ठीक है। मिसाल के तौर पर एक आदमी जो है उसके घर से एक गंदा नाला निकलता है, वो रस्ते में लोगों को यानी अजियत पहुंचाता है, ऐसा कोई या मतलब उसका ऊपर कोई परनाला है, ऐसा परनाला जो सड़क पे गिरता है और उसमें गंदगी गिर रही है, लोग उसे तंग हो रहे हैं, अजियत महसूस कर रहे हैं, उसको कहा जाए कि ये बंद कर दो, वो कहे कि नहीं, ये असल बकाओ माँ का नाला माँ का, इसके मुताबिक नहीं चल सकता, क्योंकि ये इसमें ज़र्र है, ज़र्र जो है वो इसको ख़त्म कर देगा। और ये बात हमने पहले ही पढ़ी है कि जो ज़र्र होता है ना, इसका इजाला मनफत पर मुकदम होता है। हाँ, उसकी मनफत है, जैसे कि एक आदमी ने कोई परनाला लगाया है या नाला गंदा छोड़ा हुआ है तो उसका फ़ायदा तो है कुछ ना कुछ, उसकी मनफत है, लेकिन दूसरों के लिए ये ज़र्र है, मफसदा है, तो मफसदा का इजाला ये जल्बे मनफत पर मुकदम होता है। इसलिए जिसमें ज़र्र होगा वो काम बाकी नहीं रखा जाएगा। तो ऐसे ही इसमें एक ये भी चीज़ है, यानी एक इसका हिस्सा या जो कह रहे हैं कि किसी भी चीज़ की सिफात दो तरह की होती है, एक सिफात असली होती हैं और एक सिफात वो आर्जी होती है, असली और आर्जी। जो असली सिफात होती हैं वो तो अलग नहीं होती, असल वो होती हैं किसी चीज़ के अंदर उसकी असली सिफात है। मतलब आप जो है वो कोई चीज़ ख़रीदते हैं, कोई आप घोड़ा खरीदें या कोई कार या गाड़ी खरीदें या कोई गल्ला खरीदें या कोई और चीज़, मतलब कोई बकरी खरीदता है, इन चीज़ों की जो असली सिफात है वो क्या है? असली सिफात इनकी ये है कि ये चीज़ें उयूब से पाक होती हैं, मतलब चीज़ जो है वो सेहतमंद है, ऐब से पाक है, ये इसकी असली सिफात है। जैसे बंदे की असली सिफात क्या है कि बंदा जो है वो अज़ा के लिहाज से कामिल होता है, कामिल अज़ा होता है, नाकस नहीं होता, सेहतमंद होता है, फिर मुकीम होता है, मुसाफर नहीं होता। इसकी आर्जी जो हालतें हैं वो क्या है कि एक आदमी बीमार हो जाए या सफ़र पे हो या उसका जो है वो कोई उज़्र काम ना करे, ये चीज़ें ये आर्जी हैं। असल में उसकी सिफात जो होती हैं उनमें यानी उनको असल समझा जाता है, यानी उनका समझने के वजूद मुतबर होता है, लेकिन जो आर्जी होती हैं उनके अंदर क्या होता है? असल अदम। आर्जी सिफात के अंदर असल अदम होता है और जो असली सिफात होती हैं उनके अंदर असल वजूद होता है। मतलब आप जो है वो एक चीज़ किसी को बेचते हैं, जानवर बेचते हैं, तो इन जानवर की असली सिफात क्या है कि जानवर सेहतमंद है, ठीक है, यानी वो मुकम्मल अज़ा उसके दुरुस्त हैं, कोई बीमारी नहीं है, कोई ऐब नहीं है,
ये उसकी असली शिकायत है। लेकिन एक शख्स वो जानवर खरीदता है, अपने पास ले जाता है, बाद में दावा कर देता है कि इसके अंदर ये ऐब है, ये जो उसने ऐब का दावा किया है ये क्या है, ये आर्दी शिफात है। ये आर्दी शिफात शुमार होगी ना, क्योंकि किसी का बीमार होना, उज़्व का खराब होना या उज़्व का कट जाना, ये शिफात आर्दी है जो बाद में पैदा होती है। अब एक शख्स ने एक आदमी से घोड़ा खरीदा या गाड़ी खरीदी, तो उसके अंदर असली शिफात ये थी कि वो गाड़ी भी सही है, उसमें कोई ऐब नहीं, जानवर भी सही है, कोई ऐब नहीं उसमें। लेकिन खरीददार अपने पास ले जाता है, बाद में दावा कर देता है कि उसके अंदर ये है। तो उयूब के अंदर असल क्या है, अदम, यानी उयूब दोनों का आपस में झगड़ा हो जाता है। वो कहता है कि इसके अंदर ये ऐब है, जो बाए है वो कहता है कोई ऐब नहीं, दोनों में झगड़ा हो गया। तो किसकी बात मानी जाएगी, बाए की मानी जाएगी, क्योंकि बाय जिस चीज का दावा कर रहा है वो क्या है, वो सिफात असली है, यकीनी है असली, कि ये सिफात आम तौर पर चीजों में होती है, कि चीजें सही होती है। बाकी जो आदि सिफात हैं, किसी का बीमार हो जाना, किसी चीज का टूट जाना या उसके अंदर कोई ऐब निकल आना, ये आदि सिफात है। तो अब जो आदमी आदि सिफात का दावा करता है उसे इस पर दलील देनी पड़ेगी। अगर दलील साबित करते हैं तो ठीक है, वरना उसकी बात नहीं मानी, क्योंकि ये जो आविष्कार है इनका वजूद क्या है, वो यानी उसमें शक है। जबकि जो असली सिफात है वो यूं से पाक होना, ये यकीनी है। तो यकीन शक से रह नहीं पा, अगर उसने योग का दावा किया है तो उनको फिर दलायल से साबित करना पड़ेगा, वरना उसकी बात नहीं मानी जाए। तो ये मतलब इसका कि यानी ये भी एक कायदा है कि जो असली सिफात हैं उनके अंदर वजूद होता है, और जो आरी सिफात हैं उनके अंदर असल अदम होता है। आरी सिफात का कोई दावा करे तो उसे दलील साबित करना पड़ेगा, लेकिन जो असली सिफात हैं उनका दावा करने वाला वो अपने असल पर कायम है, इसलिए उसे सबूत देने की जरूरत है। ये चीजों इंसान जो है वो असल में यानी बरी और जिम्मा है। इस कायदे का एक जोज ये भी है कि असल में इंसान बरी और जिम्मा है। बरी और जिम्मा ऐसे बात तो ये पहले आ गई है, लेकिन सिर्फ एक वजाहत के लिए कि बरी और जिम्मा का क्या मतलब है। कोई शख्स किसी चीज का कोई जिम्मेदार नहीं, कोई चीज उस पर वाजिब नहीं हो सकती, कोई उस पर लाजिम नहीं हो सकती, उसका जिम्मा हर चीज से बरी है, हत्ता कि कोई दलील मिल जाए कि ये आदमी जिम्मेदार है। ये मतलब ये कि इसके ये मुख्तलिफ अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, हैं ये सारे ही अज़ा किसके, इस कहने के अल यकीन ला यज़ूल बिशक, कि शक यकीन को जायल नहीं कर सकता। तो अब किसी आदमी का बरी और जिम्मा होना ये क्या होता है, ये यकीनी होता है, ये असल है, एक आदमी असल में बरी और जिम्मा है, उस पर कोई चीज डालनी है तो उसके लिए सबूत देना पड़ेगा। जैसा कि अभी हम जिक्र कर रहे थे, कोई आदमी ऐसे किसी को जिम्मेदार बना दे कि ये मेरा कातिल है, या ये कह दे कि मेरा ये चोर है, इसने फलां चीज मेरी गसम कर ली है, तो अब ये शख्स ऐसे शख्स पर जो हकीकत में बरी और जिम्मा है, जिस तरह हम कहते हैं कि वो बेचारा मासूम है, उसने कोई ऐसा काम नहीं किया, लेकिन जबरदस्ती उस पर डाला जा रहा है, तो जो आदमी डालने वाला है उससे दलील ली जाएगी, तो दलील पेश कर ताकि असल जो बात यकीनी थी उसको खत्म किया जा सके। जबकि यकीनी बात तथी बात और असल ये था कि उसके जिम्मे कोई चीज नहीं, इसलिए दूसरा शख्स कोई उसके खिलाफ दावा करेगा उसे दलील पेश करनी पड़ेगी, लेकिन जो अपनी असली हालत में है उसे दलील पेश करने की जरूरत नहीं। बल्कि कोई उस पर अगर दावा करेगा तो उसके जिम्मे क्या है, कसम उठाए और अपने आप को बरी कर ले, इसलिए क्योंकि उसका मौकफ असल को पकड़ने की वजह से मजबूत है। तो मजबूत मौकफ वाला जो है वही कसम उठा के अपने आप को बरी करता है, वरना जो है झूठे दावा करने वाले लोग वो तो कसम में आसानी से उठा लेंगे, किसी पर दावा करेंगे सारा कसम उठा लेंगे कि मैं कसम उठा कहता हूँ कि इसने जो है मेरा जानवर चोरी कर लिया है, या
मैंने इसको जो है वो 10,000 रुपया कर्ज दिया था, ऐसी बात करते शायद कसम भी उठा दी। इसलिए उसका मौकफ नहीं सुना जाता कमजोर होने की वजह तो से, क्योंकि इंसान की असली हालत ये है कि वो किसी चीज का जिम्मेदार नहीं, उस पर कोई जिम्मेदारी नहीं डाली जा सकती हत्ता के इसके लिए कोई सबूत मिल जाए। तो मतलब ये सब मुख्तलिफ जो इस कैदे के कुछ अज़ाद थे उनका मैंने जिक्र किया है, जिनमें असल बकाव माकान अला माकान, फिर इसमें ये भी एक सूरत कि असल बरात जिम्मा, और जो चीज़ यानी किसी जो जिस हालत में है उसी हालत में उसको बाकी रखा जाए। इसको अहले इल्म खासकर उसूली जो है वो कहते हैं इस्तिसाबुल माजी लिल हाल, यानी माजी का इस्तिसाब हाल के लिए, कि माजी की जो हालत है उसी तरह उसको हाल में या मुस्तकबल में बाकी रखा जाए। ये यानी इस्तिसाब की एक मखसूस सूरत है ये, जिसमें माजी का हाल के लिए इस्तिसाब किया जाता है, इसको उन्होंने नाम ये दे दिया है। तो बाकी जो है वो सिफात के अंदर यानी असली सिफात के अंदर वजूद होता है, आरी सिफात के अंदर अदम होता है, असल अदम है उसके अंदर। तो बाकी ये बात भी खैर हो चुकी है कि यकीन शक से ज़ाहिर नहीं होगा। इसका मतलब क्या है कि अगर यकीन के मुकाबले में यकीन ही आ जाए तो फिर वो ज़ाहिर हो जाए, यकीन से कोई दलील मिल जाए, यकीन ही यानी कोई दलील कभी दलील मिल जाए कि जो पहली बात थी वो अब ख़त्म हो। जैसे मसलन एक आदमी पर यकीन से एक कर्ज साबित हो गया था, दूसरा जो मकरूर है वो दावा कर रहा था कि मैंने अदा कर दिया, अभी उसकी बात मशकूक थी लेकिन वो गवाह लेके आ गया कि मैंने अदा कर दिया, तो जब गवाहों से उसने सबूत दे दिया तो अब क्या हुआ, अब यकीन हो गया। इस यकीन की वजह से पहला जो यकीन था वो ख़त्म हो गया, यकीन यकीन के साथ ही ख़त्म होगा, यकीन शक के साथ खत्म नहीं किया जा सकता। तो बाकी एक बात ये भी हमने जिक्र की है कि असल चीज़ों के अंदर क्या है, इबादत, असल इबादत होती है। मतलब ये है कि जिस चीज़ के बारे में कुरान हदीस में कोई वाज़ह दलील नहीं, ये बहुत सी चीज़ें तो ऐसी मिल जाती हैं ना, कुरान कहता है कि ये चीज़ें जायज़ हैं या ये चीज़ें नाजायज़ हैं, लेकिन अगर किसी चीज़ के बारे में कुरान हदीस में कोई वाज़ह सबूत ना हो तो उनके अंदर असल क्या होता है, इबादत होती है, यानी हिल्लत जिसको कहते हैं। इसकी दलील कुरान की कुछ आयात भी हैं, वल्लज़ी ख़लक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीअ, सारी चीज़ें अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा की हैं, या वल्लज़ी सख़्खरा लकुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीअ, सारी चीज़ें अल्लाह ने मुसख़्खर कर दी, तो अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा की मुसख़्खर कर दी, इससे मतलब क्या निकलता है, क्या करना है, फ़ायदा उठाना है। अगर हम फायदा नहीं उठा सकते तो फिर हमारे लिए पैदा करने का या हमारे लिए मुसख़्खर करने का कोई माना नहीं होता। एक आदमी जो है किसी के सामने खाना रख दे, कहे कि ये सब कुछ आपके लिए है लेकिन आपने खाना नहीं, तो इसका फायदा नहीं रखने का। अल्लाह ने ये सारी चीज़ें कहा तुम्हारे लिए बनाई है, खाने वाली भी हैं और इस्तेमाल वाली भी हैं, यानी चीज़ें खाने वाली होंगी या इस्तेमाल वाली होंगी, इनके अंदर असर क्या है, हिल्लत है यानी इबादत है। इसके बारे में हदीस भी आती है, आपने फरमाया कि मा हर्रम अल्लाह फी किताबिही फहुवा हराम, वमा हल्लहु अल्लाह फी किताबिही फहुवा हलाल, वमा हर्रम फहुवा हराम, वमा सकत अन्हु फहुवा अहवा। इन अल्लाह लब आगे है कि فَقُذُوا مِنَ اللَّهِ عَافِيَةً، بعد میں اِنَّ اللَّهَ لَمْ يَكُنْ لِيَنْسَ شَيْئًا، یعنی اس حدیث کے یہ الفاظ ہے کہ اللہ نے جو چیز اپنی کتاب میں حلال کر دی وہ حلال ہے، جو حرام کر دی وہ حرام ہے، اور جس سے خاموشی اختیار کر لی وہ معاف ہے، تو تم اللہ سے اس کی معافی یا اس کی رخصت کو قبول کر لو، اللہ تعالیٰ کسی چیز کو بھولنے والا نہیں، اس طرح یہ حدیث کے الفاظ ہے۔ जिसमें मालूम होता है कि इसके बारे में खामोशी है, कोई वजाहत नहीं है, तो ये अल्लाह की तरफ से क्या है,
रैत है, रुख्सत है, इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये उम्मीद तौर पर यानी उसूल यही है। अब इसमें कुछ इख्तलाफ भी है, ताकि अहनाब का भी कुछ इख्तलाफ है। वो कहते हैं कि असल में कोई भी चीज़ जो है वो उसको हम हलाल या हराम नहीं कह सकते अहनाब के यहाँ, यानी पहले हम इसके लिए तहकीक करेंगे, जायजा लेंगे, उसके बाद कोई ना कोई हुक्म लगाएंगे। सिर्फ इस दलील की बुनियाद पर कि उनके बारे में वाज़े कोई सबूत नहीं है, खामोशी है, तो हम उसको हलाल नहीं कह सकते अहनाब के यहाँ। लेकिन बाकी अहले के यहाँ असल में यानी चीज़ों के अंदर कहते हैं अलसलु फिल अशयाही अलिबाह, चीज़ों के अंदर असल इबाहत तहिलत है, यानी चीज़ें वही मुराद हैं जिनके बारे में कोई शरीयत ने कुछ वाज़े बयान नहीं किया। शरीयत ने बाद चीज़ों के लिए वाज़े बयान भी कर दिया है और बाद के लिए उसूल बना दिए ना, हमने उन उसूलों को भी देखना है कि वो चीज़ें जो हराम हैं या वो उसूलों के मुताबिक क्यास के मुताबिक हराम ठहरती हैं वो भी हराम होगी, या उन्हें मतलब कोई ऐसा सबब पाया जाए जो हुरमत के सबाब में से है फिर भी हराम होगी। मतलब कुछ चीज़ें तो नाम लेके अल्लाह ने हराम कर दी, उसके लिए उसूल बना दिया, ये कह दिया कि वो जो पंजे से शिकार करते हैं, कुचली से वो जानवरों को चीरते फाड़ते शिकार करते हैं वो हराम है, यानी कुचली से शिकार करने वाले ये यानी दरिंदे जिनको हम कहते हैं मिन सिवाई जी नाबिन मिन सिवाई कुल जी नाबिन मिन सिवाई व कुल जी मिखलाबिन मिन तैरी, और पंजे से शिकार करके वो खाने वाले जानवर ये हराम है। ये उसूल है, इनके मुताबिक हम इन पर क्यास करेंगे, जो जो इस उसूल में आएगा वो हराम है, जो नहीं आएगा वो हलाल होगा। यानी ये समझना कि असबाब कुछ असबाब बयान कर दिए ना, ये सब असबाब या इलतें जब हम देखेंगे दूसरी चीज़ में जिसमें पाई जाएंगी उनको हम हराम कहेंगे, अगर नहीं पाई जाएंगी तो। इसी वजह से इख्तलाफ भी हो जाता है किसी का कि इस पर इसका इतराज़ होता है या कि नहीं होता। जिस तरह मैंने हाथी के बारे में इख्तलाफ, कोई कहता है जायज़ है, कोई कहता है नाजायज़ है, ज़राफे के बारे में कि ये हलाल है या कि हराम है, इस तरह की चीज़ें जिनके बारे में सलाह नहीं आती। परिंदों में से ये तोता खाना जायज़ है या कि नाजायज़ है, बड़ी नसूलों के मुताबिक इन पर हुक्म लगेगा। और ज़राफे भी देखा जाएगा ना कि इसमें क्या कोई सबब शर्त या इल्लत कोई ऐसी पाई जाती है जो हराम जानवर में होती है। हराम जानवर या तो हराम का कोई बच्चा हो फिर भी हराम होगा, तो या उसमें वो कोई इल्लत सबब पाया जाए जो हराम के असबाब या इल्लतों में से है तो वो भी हराम होगा। लेकिन अगर ये चीज़ नहीं है तो फिर इसके अलावा जो चीज़ें होंगी उनके अंदर असल यही है कि वो हलाल है यानी मुबाह है। ज़राफे में ज़ाहिर तौर पर तो नहीं लगती, हाथी में जो है वो शिकार वगैरह नहीं करता ना, वो हराम चीज़ें खाता है, खाता तो चारा है, लेकिन दांत उसके जो है वो इस तरह कुचली तरह, यानी इसलिए शक पड़ जाता है ना कि अब इसको हम कुचली वालों में शुमार करें सिर्फ इन दांतों की वजह से या कि आम जानवरों में शुमार करें जो चारे वगैरह खाते हैं। सिबा है, सिबा या दरिंदा वही बनता है चीर फाड़ करता है, चीर फाड़ करने वाला वही दरिंदा बन जाता है। इंसान करे तो उसको भी कहते हैं ये क्या है, ये दरिंदा है। यानी जो जिगाली करते हैं वो जायज है, ये हदीस में तो मेरा ख्याल नहीं जिगाली का, उसके लिए तो यही हदीस है उसूल के तौर पर कि कुचली वाला दरिंदों में से और पंजे वाला परिंदों में से, बाकी जिगाली का जो है वो कोई मेरे इल्म के मुताबिक तो नहीं जिक्र आया कहीं। लेकिन ये चीज़ें जो हैं वो तो खैर सोचने वाली जायजा लेने वाली है कि वाकई ही ये जिगाली जो है वो ऐसे जानवरों में होती है जो दरिंदे नहीं होते सारे, तो भी तौर पर दरिंदे जिगाली नहीं करते हैं, वो तो ऐसे ही चीर फाड़ की बस सब कुछ हड़प। हाथी जो है वो तो फिर असल में ये होता है जैसे हदीस आती है ना, कुछ चीज़ें होती हैं जिनकी हुरमत वाजे है, कुछ ऐसी हैं जिनकी हिल्लत वाजे है, और कुछ ऐसी हैं जिनमें इश्तबा होता है, इश्तबा वाली चीज़ों से बच जाना बेहतर है।
से हदीस भी इस तरह ही है ना कि अल हलाल बैन अल हराम बैन व बैनहुमा उमूर मुश्तबिहात फमन इत्तका शुबहात इस्तबरअ दीनहु व इर्दहु। इसके मुताबिक इन चीज़ों से बचना ज़्यादा बेहतर है, इनमें यानी शक पैदा हो जाए तो। बाकी आम चीज़ें जो हैं वो उनमें तो कोई बेशुमार चीज़ें हम खाते हैं, सब्जियां हैं, फल हैं, इस्तेमाल वाली चीज़ें हैं, आजकल खाने की कितनी किस्में आ गई हैं, तो इनमें असल हिल्लत ही होगी। इल्ला के कोई दलील ऐसे मिल जाए कि इनमें से किसी चीज़ को हम किसी सबब से हराम कर सकें, किसी सबब से हराम करें कि इसमें फलां चीज़ आ गई इस वजह से हराम है, वरना असल में तो हमें जो चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं ना इनके दलायल देने मुश्किल है। हम अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर बहुत सी चीज़ें सैकड़ों इस्तेमाल करते हैं, हमें एहसास नहीं होता। आप एक कुर्सी भी इस्तेमाल कर रहे हैं, ये पेंसिल है, ये कलम है, ये मेज़ और ये सारी चीज़ें इस्तेमाल आप कर रहे हैं, इसके अलावा भी और यानी चीज़ें इतनी हैं कि आदमी इस्तेमाल नहीं कर सकता। हर आदमी सुबह से लेकर शाम तक अपनी इस्तेमाल की हुई चीज़ों का जायज़ा ले तो वो भी सैकड़ों बन जाती है। तो हर चीज़ के बारे में हम दलील दें कि ये चीज़ हमारे लिए हलाल है, इसकी दलील क्या है, ये नहीं दे सकते। इसी उसूल के तहत ही इनको हम इस्तेमाल कर रहे हैं कि असल में ये बात है, जिस चीज़ के बारे में हमें रोका नहीं है हम उसको इस्तेमाल करेंगे, या तो मना कर दी कि आप ना खाएं, इसको इस्तेमाल ना करें तो ठीक है, वरना अल्लाह ने कहा है कि अल्लाह जी खाला कला को माफी कर जमी या सारी चीज़ हमारे लिए है। और ये हदीस भी है कि इसके बारे में खामोशी इख्तियार की है ये अल्लाह की तरफ से रुख्सत है, इसलिए अल्लाह के रिश्तों को लेना चाहिए। लेकिन ये उसूल आम तो यही है, लेकिन कुछ चीज़ें मुस्तसना है, उनमें ये है कि शर्मगाहें मुस्तसना है, शर्मगाहों में ये उसूल नहीं है कि असल में ये बात हो, तो वहाँ असल हुरमत है। असल हुरमत है शर्मगाहों के अंदर, असल हुरमत है यानी उनको इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, हराम है इल्ला के हलाल होने की कोई दलील मिल जाए। ये कुछ चीज़ें मुस्तसना भी हैं, मतलब शरीक के उसूलों से दलायल से लिया गया ना, क्योंकि ये कवायद जैसे शुरू में हमने जिक्र किया है कि ये कवायद कहाँ से लिए जाते हैं, यानी कुरान हदीस से अहकाम जो मौजूद हैं ना उनसे अखद किए जाते हैं, कुरान हदीस के दलायल से, या ये भी कह दें कि जो फिकी मसायल अहकाम हैं उनसे लिए जाते हैं, और फिकी मसायल या अहकाम उनको भी कुरान हदीस से अखद किया जाता है। कहल इलम ने कुरान हदीस अहकाम अखद किए, उन अहकाम का ज़्यादा लेके जो है वो एक उसूल तरतीब दे दिया, तो और उसकी तईद किसी न किसी पहलू से कुरान हदीस से भी हो जाती है वैसे उस उसूल की। शक में ये होता है कि दो चीज़ों में तरद्दुद हो जाना कि वाकई है या नहीं है, तरद्दुद। और दूसरे नंबर पे आपने फर्क बताया ज़न और ज़ने गालिब का, और ज़ने गालिब में ये होता है कि एक पहलू राज़ी होता है लेकिन दूसरा भी मौजूद है, वो भी उसको बिल्कुल छोड़ा नहीं जाता, लेकिन ज़ने गालिब जब हो जाता है फिर दूसरा बिल्कुल ही यानी वो मौजूद हो जाता है, छोड़ दिया जाता है। हाँ में एक राज्य है, दूसरा भी हो सकता है, नहीं में एक राज्य है दूसरा भी मौजूद है, मौजूद भी है ना, वहाँ मौजूद है। जान उसी वक्त ही बनेगा ना जब दोनों चीज पहलुओं में से एक पहलू राज्य होगा, फिर क्योंकि अगर एक राज्य नहीं होगा तो फिर वो शक है, जब उनमें से एक राज्य होगा तो फिर वो जन है, उससे अगला दर्जा जो है वो जन्य गालिब का है, जन्य गालिब ये यकीन करीब हो जाए। मतलब ये है कि जो तरद्दुद है दूसरे पहलू वाला वो बिल्कुल ही ना होने के बराबर रह जाए, उस वक्त फिर ये जाने गाल बन जाएगा, अब मजबूत हो जाएगा उसका तरजीह जो है वो उसके अंदर मजबूती इस्तेहकाम आ जाएगा, क्योंकि एक शख्स एक दफ़ा उसके सामने एक पहलू राज्य होता है लेकिन बाद में दूसरा पहलू बिल्कुल ही समझना खत्म ही हो जाता है। बात हो गया, उसके वरासत तक सही करने में
तो रुकेंगे, तो इसी तरह क्या अगर उसका कोई रिश्तेदार फौत हो जाता है तो उसको भी उसका हक दिया जाएगा कि नहीं, यानी दफा और हर दफा और इस बात में इसके बारे में क्या सही फैसला? नहीं, सही तो यही है जब तक बकायदा उसकी मौत का यकीन ना हो जाए, उसके उसकी विरासत तकसीम नहीं होगी, तो जब तकसीम नहीं होगी तो फिर किसी भी वारस को कुछ नहीं दिया जाएगा। अच्छा, हाँ वो इस्तेकाक यानी कोई और फौत हो जाए उससे उसके हिसाब। हाँ वही, यानी ये हर इमाम शाफी और इमाम अहमद के जरिए लिया जाएगा, क्योंकि जब कहते जब तक जिंदा है तो वो अपने हकूक का भी दिफा करेगा बल्कि दूसरों से अपने हकूक लेगा भी, फिर जिंदा समझेंगे तो फिर दोनों काम ही होने चाहिए, लेने का भी देने का भी, देने और लेने के लिए उसूल एक ही होना चाहिए। उनका तौर यह है कि अपने हक का सिर्फ दिफा करेगा बस, लेकिन दूसरे का हक नहीं ले सकता, मतलब दूसरा फौत हो गया उससे सब कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन इसकी अपनी विरासत ये महफूज रहेगी और इसकी बीवी रहेगी फैसले तक। जिंदगी शऊर से अल हिकमा इंटरनेशनल।